सर एरोप्लेन में कौन सा तेल डलता है? सरसों का बेटा, सरसों का डालते हैं, ठीक है। क्योंकि ऊपर जाएंगे फिर बीच में पता लगा कि भैया कोई पैसेंजर बोले कि भैया हमको तो ये खाना नहीं खाना है, हमको पकौड़ी खाना है, ऊपर मौसम बिल्कुल सही है, बादल भी दिख रहा है, तो कहां से लाएंगे? तो क्या करते हैं, वो जो पीछे एयर होस्टेस जाती हैं वहां छुपते ही नहीं है, वो नीचे से तेल निकालती हैं कुप्पी में, और फिर वहीं पे पकौड़ा वकौड़ा तला जाता है। आपको अभी पता नहीं है, जब जिस दिन जाएंगे उस दिन पता चलेगा।